आज सुना अपने भाई बहनों से आप सबको मिलवाएगा, तो थोड़ा ठीक है मिलवाए। हाँ चलो। हमारा बेटू जो बहुत करता है शैतानी, बहुत ही पागल बच्चा है ये मम्मी का। ये कैंडी अपने बच्चों को पिला रही है दूध, और देखो हमारे बच्चे कैसे देख रहे हैं अंदर से। देखो ये कैसे झूले में मस्ती मार रहे हैं, इनको ये झूला बहुत ही पसंद है। किसी को बैठने नहीं देते अपने झूले में। रानी को ये झूला पसंद है, ये कहीं नहीं जाती इसे छोड़ के। बाकी बेचारे बच्चे हमारे अपना जोड़ा बना बना के बैठे रहते हैं। ब्लू लव बर्ड का बेबी बेचारा अकेले है, क्योंकि इसका पेयर जो है वो खत्म हो गया था। तो किसी के पास ब्लू लव बर्ड का बेबी होगा तो मुझे बताना जरूर। पेटू का बेबी जो इतना बड़ा हो गया है और हमारी बजीज के साथ ये मौज मार रहा है। ये कैसी बदमाशी कर रहे हैं निकल के बाहर। बच्चे आपको कैसे लगे कमेंट में बताइएगा, और आपके बच्चों के लिए बगल में कुछ टैग किया है, जाके लेना जरूर।